खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। आगे बढ़ते हुए बात करते हुए उज्जैन में लगातार हो रही बारिश के चलते शिप्रा नदी उफान पर है। नदी का जल स्तर बढ़ने से रामघाट सहित अन्य घाटों पर स्थित मंदिर डूब गए हैं, जिसे देश भर से शिप्रा नदी किनारे पूजन करवाने वाले श्रद्धालुओं को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। रामघाट पर कई तीर्थ पुरोहित पंडित पूजन के लिए घाट पर नहीं जा सके। इधर लगातार बढ़ रहे बारिश के पानी के कारण आम लोगों की आवाजाही रामघाट की ओर रोक दी गई। इस दौरान घाट पर जाना जोखिम में डालकर कई लोग डुबकी लगाते हुए दिखाई दिए हैं। वेधशाला से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार बीती रात 6 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। वहीं शहर का न्यूनतम तापमान 24.8 डिग्री दर्ज किया गया है।